Hello students, today in competition file I will discuss some questions from the unit atomic structure. Let us start. The question number one is, this is the question, which of the following is the energy of a possible excited state of hydrogen? Four choices are given to us. -6.8 electron volt, -3.4 electron volt, +6.8 electron volt and +13.6 electron volt. Energy of the electron is always negative. तो C और D तो आप cancel कर देंगे. अब A और B में से हमें देखना है कौन सी value correct है. तो आप पहले energy का जो standard formula है वो लिखिए. तो what is the formula of energy? En is equal to -13.6 over n square electron volt per atom. तो electron volts में ही हमें question given है, तो हमें electron volt वाली energy लेनी है, ठीक है? तो joules per mole भी है, joules per atom भी है, वो आप नहीं लेंगे. तो अब इसके अंदर value, अगर हम n की value 1 put करते हैं, तो answer आएगा -13.6, वो दोनों नहीं है. n की value अब हम इसमें 2 put करेंगे, -13.6 divided by 4, तो value comes 3.4, -3.4 electron volt, तो answer will be this. This is the next question. Ionization energy of helium plus is 19.6 into 10 raised to the power -18 joules per atom. The energy of first stationary state and is equal to one of lithium हमको calculate करनी है. तो we know ionization energy is equal to E infinity minus E1. Atomic structure की वीडियो में ये बताया था, ionization energy के लिए जो excited state है वो हम infinity लेते हैं. तो ionization energy means electron completely electron shell को छोड़ के जा रहा है, infinity में जा रहा है, वो वापस नहीं आएगा. And at infinity the energy of the electron is taken at zero. तो this is equal to zero minus E1. And what is E1 हम ले रहे हैं क्योंकि यहाँ पे m की वैल्यू 1 है. एनर्जी इज इक्वल टू, वी नो दिस फार्मूला, -2π² m इलेक्ट्रॉन चार्ज पावर 4n² h² एंड 4 हाइड्रोजन लाइट, इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं z², दैट इज द न्यूक्लियर चार्ज. नाउ दीज ऑल वैल्यूज आर कॉन्स्टेंट, तो हम इसको ले लेंगे -k z² Now we will put this value here. So ionization energy is equal to 0 -k z² For helium plus, z is equal to 2. So ionization energy is equal to 4k, which is equal to 19.6 into 10 raised to the power -18 joules per atom. Now we will find the value of K. It comes 19.6, you will divide it by 4 into 10 raised to the power -18 and the answer comes 4.9 into 10 raised to the power -18 joules per atom. So, अब हमसे lithium के लिए question में पूछा है, तो E1 will be -k n² z² n की वैल्यू 1 है, z की वैल्यू 3 है, तो दिस बिकम्स e1 इज इक्वल टू -k × 9. तो k की वैल्यू हम ये वाली पुट करेंगे एंड वी विल फाइंड द एनर्जी. तो -4.9 into 10 raised to the power -18 into 9 and multiply this, answer comes -44.1 into 10 raised to the power -18 joules per atom or -4.41 into 10 raised to the power -17 joules per atom. The answer will be B. Next question is, the correct set of 4 quantum numbers for the valence electrons of rubidium atom Z is equal to 37. ये 4 हमें sets quantum number के दिए हुए हैं. तो rubidium जो है वो कौन से group के अंदर lie कर रहा है? वो lie कर रहा है group 1 के अंदर. Yes, rubidium lie in the first group. C, 4 hydrogen, n is equal to 1,
n is equal to 2, n is equal to 3, n is equal to 4, n is equal to 5. The value of principal quantum number will be 5. In the element lie in this block, the last electron कौन से subshell के अंदर enter कर रहा है? S subshell के अंदर. And for S subshell, the value of angular quantum number will be 0. And for these values of angular quantum number, possible values for magnetic quantum number will be 0. And for and spin quantum number will be plus half or minus half. आप कोई भी ले सकते हैं. The answer is C. तो 5-0 देखिए इस वाली चॉइस में भी है, लेकिन अगर L की वैल्यू 0 है तो पॉसिबल वैल्यूज फॉर मैग्नेटिक क्वांटम नंबर इज जस्ट 0, 1 नहीं होगा. तो दिस इज द आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन इज द रेडियस ऑफ सेकेंड बोर ऑर्बिट फॉर हाइड्रोजन एटम इज. क्वेश्चन बहुत सिंपल है, बस जो स्टैंडर्ड फार्मूला है वो आपको याद होना चाहिए. मैंने अपनी एटॉमिक स्ट्रक्चर की एक वीडियो में क्विक रिविजन, ठीक है, उस वीडियो के अंदर सारे फार्मूले पूरे चैप्टर उस वीडियो के अंदर है. ठीक है, तो फार्मूला फॉर कैलकुलेशन ऑफ रेडियस इन बोर्स ऑर्बिट इज दिस इज द फार्मूला. ये सेकंड कह रहा है तो n की वैल्यू हो जाएगी 2, फॉर हाइड्रोजन z की वैल्यू विल बी 1. रेडियस इज इक्वल टू 0.529 × 2² इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए. मल्टीप्लाई दिस आंसर कम्स 2.116 angstrom. तो दिस आंसर इज क्लोजर टू दिस वैल्यू. तो आंसर विल बी सी. तो दिस इज द क्वेश्चन. क्वेश्चन इज वेरी सिंपल, बट यू शुड नो द फार्मूला. दिस इज द फार्मूला. यू विल पुट द वैल्यू ऑफ प्लैंक्स कॉन्स्टेंट, मास ऑफ प्रोटॉन एंड दिस इज वेलोसिटी. तो पुट द वैल्यूज. बस क्वेश्चन में थोड़ा कैलकुलेशन ही है. तो कैलकुलेशन करने के लिए देखिए, पहले पावर कंसीडर कर लीजिए, -24 और ऊपर -34 है, तो 10^-10 आ गया. अब आपकी कैलकुलेशन रहेगी 6.63 डिवाइड बाय 1.67 एंड जो यूनिट्स होंगी वो होंगी मीटर. डिवाइड दिस द आंसर कम्स 3.909 × 10^-10 मीटर. एंड वी नो 1 nanometer is equal to 10^-9 meter. The answer will be 0.3909 nanometer. So this will be the answer, 0.40 nanometer, very close to this calculation. Question to simple hai. कैलकुलेशन ध्यान से करेंगे और आपको ये पता होना चाहिए 1 nanometer is equal to 10^-9 meter. नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग सेट ऑफ क्वांटम नंबर्स रिप्रेजेंट्स द हाईएस्ट एनर्जी ऑफ एन एटम. के तो डायरेक्ट n प्लस l रूल आप अप्लाई करेंगे. तो अगर एग्जाम के टाइम में बहुत स्ट्रेस होता है तो अगर आपको n प्लस l रूल नहीं आता तो ऑफ बाय चार्ट से देख लीजिए. टाइम बचाने के लिए n प्लस l रूल बेस्ट है. हायर द वैल्यू ऑफ n प्लस l, हायर इज द एनर्जी. तो फॉर दिस वैल्यू ऑफ n प्लस l इज 4, फॉर दिस 5, फॉर दिस 4 एंड फॉर दिस 3. तो आंसर हो जाएगा आपका B. तो अगर आप ऑफ बस चार्ट से करते हैं, देखिए n इज इक्वल टू 3, l इज इक्वल टू 1, तो ये कौन सा ऑर्बिटल हो गया? 3p. ये n इज इक्वल टू 3, l इज इक्वल टू 2, तो ये कौन सा हो गया? 3d. एंड दिस इज 4s. वैल्यू ऑफ l इज इक्वल टू 0 किसके लिए होती है? s सबशेल के लिए. तो एंड दिस इज 3s. तो ऑफ बाय चार्ट से भी आप देखेंगे तो 3d की वैल्यू ही ज्यादा आएगी. तो आपको एग्जाम के टाइम पे जो भी याद आता है ऑफ बाय या n प्लस l रूल आप अप्लाई कर सकते हैं. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज कंसीडर द ग्राउंड स्टेट ऑफ क्रोमियम एटम. एटॉमिक नंबर इज गिवन टू अस. द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स विद द एजिमिथल क्वांटम नंबर और एंगुलर क्वांटम नंबर L is equal to 1 and 2 are respectively. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे? We will write the electronic configuration of chromium. Electronic configuration is 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 3d, 5. तो आपको बस यही ध्यान करना है. यहाँ पर 4s2, 3d4 नहीं लेना है. Chromium के लिए half filled electronic configuration is a stable configuration. और जब ये periodic table की video में ये इसके ऊपर मैंने reasoning भी आपको दी थी.
ज्यादा डिटेल में करने के लिए आप वो वाली आप प्रेडिक्टेबल वाली वीडियो में चेक कर सकते हैं। नाउ एल इज इक्वल टू वन, तो एल इज इक्वल टू वन कौन से सबशेल के लिए? पी सबशेल के लिए। फॉर दिस वन एंड दिस वन एल इज इक्वल टू वन, एल इज इक्वल टू वन एंड एल इज इक्वल टू टू फॉर डी ऑर्बिटल। तो टोटल कितने हो गए? सिक्स एंड सिक्स ट्वेल्व, और एल इज इक्वल टू टू के लिए कितने हो गए? फाइव। तो हमारा आंसर है 12 एंड 5, तो डी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अकॉर्डिंग टू बोर्स थ्योरी द एंगुलर मोमेंटम ऑफ एन इलेक्ट्रॉन इन फिफ्थ ऑर्बिट इज। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, बस फार्मूला याद होना चाहिए। एंगुलर मोमेंटम एम वी आर इज इक्वल टू एन एच ओवर 2 पाई। तो वो हमसे कह रहे हैं फिफ्थ ऑर्बिट, तो एन की वैल्यू हम 5 पुट करेंगे, 5 ओवर 2 एच ओवर पाई, 2.5 एच ओवर पाई, तो आंसर विल बी डी। तो ओके बच्चों, जो भी क्वेश्चंस मैंने डिस्कस किए हैं ये प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर से ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेकर डिस्कस किए हैं। तो इसी तरह के क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करिए, इसी यूनिट से और क्वेश्चंस लेकर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में।